सर बेसिकली देखें, टाइप राइटर चूंकि यहाँ की एक तहजीब रही है कि ऐसा दराज से जो है काफ़ी लोग जो बुकला है, जो बेसिकली सीनियर बुकला है, वो यहाँ पे टाइप राइटर के जरिए अपने दावे टाइप करवाते रहे, और वो प्रेफर भी इसी को इसलिए करते हैं क्योंकि ये लोग काफ़ी अरसे से बैठे हुए हैं, इनका एक्सपीरियंस इतना है जो कि अभी लोग जो नए नए आए हैं जो कंप्यूटर यूज़ करते हैं उनके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है। तो बेसिकली अब जो यंग बुकला हैं वो शायद इसको इतना प्रेफर नहीं करते, वो अपना कंप्यूटर खुद ही दावे जो है वो टाइप कर रहे हैं। लेकिन अगर आप देखें तो ये एक खूबसूरती है बार की भी और सिविल कोड की, ये टाइप राइटर जिसमें जो है ज्यादा मोस्टली जो सीनियर बुकला है वो इसको प्रेफर की। थैंक यू।